नमस्कार दगड़ियों, यूट्यूब चैनल उत्तराखंडी जायका गढ़वाली में आपको हार्दिक अभिनंदन च। आज हम आप दगड़ साझा करने वाला छो अमरूद का पत्तों की चाय की रेसिपी। तो अमरूद का पत्तों जो चाय होंद वो बहुत ही स्वादिष्ट होंद और ये सर्दी खांसी जुकाम में भी बहुत लाभदायक होंद। तो मेरी दादी जो च अमरूद का पत्तों की चाय बनान छे और यह बहुत ही टेस्टी होंद, मिथे बहुत बढ़िया लगद। तो अमरूद का पत्तों चाय बनाना खाना मेरा लिया छी थोड़ी सी अमरूद का पत्ता। तो मेरे पास जो पत्ता छी बहुत ही छोटा छी और बहुत कोमल पत्ता लिया छी मेरा। तो मैं ले धोए के रखे ली। आप चाहो तो अमरूद का पत्तों की संख्या अपनी इच्छा के अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हो। उन्हें 1 कप चाय बनाना खाना 4-5 पत्ता काफ़ी होंगी। तो ये मैं म्यार लियो च आधा इंच अदरक का टुकड़ा जैसे मिल्क कूटी के रखा ल और 1 कप में आर लियो च दूध, आधा कप में आर लियो पानी, आधा चम्मच में ली छी चाय की पत्ती। ई चाय की पत्ती छी जो थे हम चाय बनाना खाना डेली बेसिस में यूज़ कर दो। और ये मैं आर लियो च थोड़ा सा गुड़ जैसे मिल छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा ल। गुड़ की मात्रा भी आप अपनी इच्छा के अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो अभी मिल एक पैन गैस में रखा ल, गैस जलाया ल। अब मिल ये में आधा कप पानी डाला ल। अब हम ये में चाय की पत्ती डाल देनी, कुटी हुई अदरक डाल देना और जो हमारे पास अमरूद का पत्ता चाहे वो तो थोड़ा मसली का डाल देना और इसे थोड़े से उमलन देना। तभी आप देख सकते हो कि हमारी चाय जो है वो उमलन बढ़ गया। तो अब हम ये में दूध डाला ल। तो आप देख सकते हो हमारे चाय का रंग कद अच्छा हो जो दगड़ो। ये अमरूद का पत्तों की बहुत अच्छी खुशबू आनी। तो हम थोड़ा सी चम्मचल चाय थे चला लीजिए ताकि ये में जो सभी चीज़ें छी हमारे डली वो फ्लेवर अच्छे से आ जा। तो अभी जो हमारी चाय उमल गया है तो हम 2-3 दा इन्हीं चाय थे उमाल देना। चाय थे उबलना खड़ा गैस थे तेज़ करना, फिर आँच थे कम कर देना। तभी हमारी चाय बिल्कुल तैयार हो गया। तो अब हम गैस थे बंद कर लीचो। तो ये ममिल 1 कप लियाल और छांडी लियाल और चाय थे हम कप में छाड़। तो अब हम ये में गुड़ मिलायाल और ये थे चम्मच की सहायता से अच्छी तरीके से हम चाय में मिक्स कर लेना। दगड़ियों आप जो एक बात का ध्यान रखना कि अगर आप चाय में गुड़ का प्रयोग कर दो तो आप ये थे चाय थे पकांदा नहीं डालना, न फिर हमारे जो चाय वह फट सकद। और आप चाहो तो इन चाय थे बिना गुड़क और बिना दूधक भी इंजॉय कर सकते हो। तो दगड़ियों आप थे हमारी ये अमरूद का पत्तों चाय रेसिपी कन लगे आप हम थे ज़रूर बताएं। वीडियो देखना करना आपको बहुत बहुत आभार। आपको दिन शुभ हुए।